मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। अभी के अभी जाओ और मेरे लिए कोई अच्छा सा शिकार लेकर आओ। अरे माया, तुम्हारा पेट है या कुआ? वो खाकर भी तुम्हारा पेट नहीं भरा? आपने जो खरगोश ला कर दिया था वो तो मैं एक ही निवाले में खा गई। और क्या आप भूल गए, मैं पेट से हूँ। अब ज्यादा बहाने मत बनाओ और जल्दी से जाओ। हाँ हाँ, जाता हूँ। मीनू मौसी अनाज लेकर अपनी घर की तरफ जा रही थी। तभी उन्हें किसी के रोने की आवाज आती है। वो नीचे आ जाती है। मौसी इधर उधर देखती है। जिस पेड़ पर वो बैठी थी उसी के पास वाले पेड़ पर एक चिड़िया का घोंसला था। मौसी उस घोंसले के अंदर चली जाती है। अंदर जाते ही उन्हें एक चिड़िया, उसके छोटे छोटे 5 बच्चे और एक अंडा दिखाई देता है। अरे क्या हुआ तुझे? इतनी जोर जोर से गला फाड़ कर क्यों रो रही है? क्या नाम है तेरा? मेरा नाम टूनी है और ये है मेरे बच्चे। मेरे पति अनाज लाने के लिए बाहर गए थे, लेकिन उन्हें एक शिकारी पंछी ने खा लिया। अब मैं अकेले इन बच्चों को और इस अंडे को कैसे संभालूंगी? पहले तुम रोना बंद करो। अब होली को कौन टाल सकता है? नहीं नहीं, पहले से ही मैं इन 5 बच्चों को संभाल रही हूँ। अब मैं एक और बच्चे का बोझ नहीं संभाल सकती। मैं इसे यही छोड़कर मेरे बच्चों को लेकर हमेशा के लिए जा रही हूँ। अरे अरे, तुम कैसी माँ हो? चुपचाप इसे भी साथ लेकर जाओ। अगर आपको इस अंडे की इतनी ही चिंता हो रही है तो आप ही संभालिए इसे। मैं तो चली। टूनी चिड़िया अपने बच्चों को लेकर वहाँ से चली जाती है। मैं क्यों आई इस घोंसले में? अच्छा खासा मैं मेरे घर जा रही थी। मैंने तो मेरे पैर पर खुद से कुल्हाड़ी मार ली। अब मुझे ही इस अंडे का ख्याल रखना होगा। अचानक ये बारिश कैसे शुरू हो गई? मुझे कहीं पर रुकना पड़ेगा। चिल उसी घोंसले के पास वाले पेड़ पर रुक जाता है। मुझे यही कहीं से ताजे अंडे की खुशबू आ रही है। चील इधर उधर देखता है। उसे वो घोंसला दिख जाता है। लगता है ये खुशबू इसी घोंसले से आ रही है। अरे वाह, ये तो डबल धमाका हो गया। अंडा भी और चिड़िया भी। मुझे भी बहुत भूख लगी है। पहले मैं इस अंडे को खाता हूँ। इसे देखकर माया भी बहुत खुश हो जाएगी। उसका पेट भी शांत हो जाएगा। चील अंडे को खाने ही वाला था, तभी मीनू मौसी ने कहा, अरे अरे रुको, आप इस अंडे को मत खाओ। ये कोई मामूली अंडा नहीं है, ये एक जादुई अंडा है। जादुई अंडा? वो कैसे? अगर आप रात होने का इंतजार करोगे तो आपको एक के बजाय 2 अंडे खाने को मिलेंगे। जैसा कि मैंने कहा, ये जादुई अंडा है। हर रात को ये अंडा अपने जादू से एक और अंडा बनाता है और मैं रोज यहाँ आकर दूसरे अंडे को लेकर जाती हूँ। क्या तुम मुझे उल्लू समझती हो? ये सब झूठ है। तुम मेरी फिरकी तो नहीं ले रही? अगर रात तक यहाँ पर 2 अंडे नहीं दिखे तो आप मुझे खा लेना। चिल मीनू मौसी के बातों में आ जाता है। अच्छा, ठीक है। अगर ऐसा हुआ तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, और नहीं हुआ तो तुम्हारी खैर नहीं। रात होते ही यहाँ पर आऊंगा। चील बाहर से दरवाजा लगाकर कोई और शिकार ढूंढने के लिए निकल पड़ता है। मैंने जान बचाने के लिए झूठ तो बोल दिया, लेकिन मैं अब दूसरा अंडा कहाँ से लेकर आऊँ? अब तो मैं बाहर भी नहीं जा सकती। लगता है कल की सुबह मैं नहीं देख पाऊंगी। मीनू मौसी सोच में पड़ गई कि तभी दरवाजा खोलकर लाडो चिड़िया अंदर आ जाती है। और ये अंडा किसका है? मौसी सारी घटी हुई घटना लाडो चिड़िया को बताती है। मेरी छोड़ो, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? मैं अनाज की खोज में बाहर आई थी, लेकिन अचानक से बारिश शुरू हो गई और मेरा पेट भी बहुत दर्द कर रहा है। लगता है थोड़ी ही देर में मैं अंडा दे दूंगी। अरे लाडो, तुमने यहाँ आकर बहुत बड़ी गलती कर दी। जब तक तुम अंडा दोगी तब तक रात हो जाएगी और वो चील आ जाएगा। इस अंडे के साथ साथ वो तुम्हारा भी अंडा लेकर जाएगा। मेरा घर पास ही है, तुम मेरे घर में अंडा दे देना। दोनों बाहर आने ही वाली थी
तभी लाडो ने देखा कि वही चील पास वाले पेड़ पर बैठा है। मीनू मौसी, लगता है ये वही चील है जिसके बारे में आपने मुझे बताया था। शायद ये रात होने का इंतजार कर रहा है। हमें अभी के लिए घोंसले के अंदर ही रुकना पड़ेगा। थोड़ी ही देर में लाडो एक प्यारा सा अंडा दे देती है। तब तक मीनू मौसी के दिमाग में एक आइडिया आ जाता है। मौसी लाडो के कान में अपना प्लान बता देती है। हम बिल्कुल ऐसा ही करेंगे। रात होते ही चील घोंसले में आ जाता है। अरे, ये दरवाजा बाहर से किसने खोला? और ये दूसरी चिड़िया कौन है? ये मेरी सहेली लाडो है। बारिश की वजह से आसरा लेने के लिए यहाँ पर आई थी। अब वो खुश हो गया। अरे वाह चिड़िया, ये तो चमत्कार हो गया। यहाँ पर तो सच में 2 अंडे हैं। हाँ, मैंने कहा था ना, मैं कभी झूठ नहीं बोलती। क्या अब मैं जा सकती हूँ? हाँ, तुम जा सकती हो, लेकिन मैं इस चिड़िया को नहीं जाने दूंगा। इन अंडों के साथ साथ मैं इसे भी खा जाऊंगा। हाँ, क्यों नहीं। वैसे भी ये मेरी कोई रिश्तेदार नहीं है जो मैं आपके पास इसकी जान न लेने की भीख मांगू। मौसी वहाँ से निकलकर पास वाले पेड़ पर आकर छुप जाती है। लाडो ने भी वैसा ही किया जैसा मौसी ने कहा था। शिकारी चील अंडों के पास आ जाता है। तभी लाडो उसे रोकते हुए बोलती है, अरे रुक जाइए चील भाई, आप इन अंडों को मत खाओ। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे रोकने की? मैं माफी चाहती हूँ, लेकिन मैं इस बात से चिंतित हूँ कि अगर आप इन दोनों अंडों को अभी खा लोगे तो फिर आप कल क्या खाओगे? अरे हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। वही तो, अगर आज आप इन अंडों को नहीं खाओगे तो कल इनके 4 अंडे हो जाएंगे। वाह चिड़िया, तुम्हारा दिमाग तो उस चिड़िया से भी शातिर है। चलो, अब मैं कल आ जाता हूँ। तब तक तुम इन अंडों का ख्याल रखना। मैं मेरी भूख अब ज्यादा दिन तक रोक नहीं सकता। देखा लाडो, बच गया ना तुम्हारा अंडा। मुझे पता था वो एक बुद्धू चील है। हाँ मौसी, अब जल्दी चलो यहाँ से। उस चील के आने से पहले ही हमें इन अंडों को घर लेकर जाना होगा। अरे बाप रे मौसी, अब तो हम पक्का फंस गए। अब क्या होगा? अरे डर मत पगली, हौसला रख, ऊपर वाला हमारी जरूर मदद करेगा। वो दोनों चिंता में बैठी हुई थी। तभी शिकारी चील की बीवी तेज बारिश में भीगती हुई उन दोनों के घोंसले के पास आ जाती है। वो उन दोनों के घोंसले में चली जाती है। लाडो और मीनू मौसी डर जाती है। लगता है मेरा आखिरी समय आ गया है लाडो। हे ऊपर वाले, हमने तुझे बचाने के लिए कहा था, जल्दी से मारने के लिए नहीं। मेरा पेट बहुत दर्द कर रहा है। लगता है मैं अंडे देने वाली हूँ। इतनी तेज बारिश में मैं कहीं और जा भी नहीं सकती। क्या मैं यहीं पर अंडे दे दूँ? हाँ, हम और क्या ही कर सकते हैं। अरे मेरा मतलब है तुम आराम से अंडे यहाँ पर दे दो। तुम्हें कोई और रोक भी कैसे सकता है भला। बारिश अपने जोरों पर थी। माया ने प्यारे प्यारे 2 अंडे दे दिए। रात जैसे तैसे बीत गई। सुबह हो गई। चलो बहनों, मैं कुछ खा कर आती हूँ। माया वहाँ से चली जाती है। तभी थोड़ी देर बाद वहाँ पर शिकारी चील आ जाता है। वो देखता है तो क्या, उसे वहाँ पर 4 अंडे दिखाई देते हैं। अरे वाह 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 चिड़िया, क्या बात है। ये अंडे तो सचमुच जादुई है और इन अंडों से बड़े भी है। अरे चील भाई, मेरी सुनिए तो। अरे नहीं चिड़िया, अब कुछ मत कहो। अब मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगा। मुझे बहुत ज्यादा भूख लगी है। अरे परवर कुछ नहीं, तुम दोनों चुपचाप बैठो। पहले मैं इन 2 बड़े बड़े अंडों को खाऊंगा। अरे वाह वाह, कितने लजीज अंडे हैं, भले ही जादुई क्यों ना हो। वो चाव से अंडे खा ही रहा था। तभी चील की बीवी माया वहाँ पर आ जाती है। अरे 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 ओ बेवकूफ, ये तुमने क्या कर दिया? तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? अरे मूर्ख, ये हमारे ही अंडे थे। क्या? ये तुम क्या कर रही हो? इसका मतलब
इन दोनों ने मुझे फंसाया है। रुको, मैं अभी इन दोनों को सबक सिखाता हूँ। अब मैं ही तुमको सबक सिखाती हूँ। अरे बचाओ, बचाओ, मुझे मेरी बीवी से कोई बचाओ। क्यों चील भाई, अब समझ आ गया? ये सिर्फ अंडे नहीं थे, ये किसी न किसी के बच्चे थे।